हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू आवर फ्यूम। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मौसम बदल रहा है तो मौसम के साथ साथ हमारा मिजाज भी बदल रहा है। अब हमें कफ, कोल्ड, इन सब चीज़ों की, सर्दी, नज़ला, जुकाम की प्रॉब्लम होना शुरू हो गई है। तो हम क्या करेंगे, ऐसे में बनाएंगे कुछ अलग तरीके की चाय, और वो है दालचीनी की चाय। ये हमारे सर्दी को और जो कफ बनते हैं उनको, सर्दी नज़ला जुकाम को तो कम करते ही है, साथ में ये हमारे ब्लड प्रेशर को भी कम करती है और कोलेस्ट्रॉल को भी घटाने में हेल्प करती है। वो है ये दालचीनी। इसे सिनेमन स्टिक भी कहते हैं। तो कैसे बनाएंगे, किस तरीके से बनाएंगे, चलिए हम आपके साथ में शेयर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे ये दालचीनी का इतना सा टुकड़ा, और अगर पाउडर बना के रखा है तो हाफ चम्मच पाउडर लेंगे। इसे हम कूटते हैं। फ्लेम को ऑन कर देंगे। इसमें हम डालेंगे तकरीबन 1 गिलास पानी। पानी गर्म हो रहा है, तब तक हम इसे और कूटते हैं। अब कुटी हुई दालचीनी को इस तरीके से दरदरा पाउडर बन चुका है। अब हम इसे पानी में डाल देंगे। अब कुछ और चीजें डालते हैं इसमें, कि एक सफेद इलायची लेंगे, 2 दाना काली मिर्च, एक लौंग लेंगे, इसे भी अच्छी तरीके से कूट के डालेंगे, इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आता है। ये सारी कुटी हुई चीजें इस तरीके से इसे भी डाल देते हैं। ये चाय हमारी तेज पक रही है तो इसे क्या करेंगे, फ्लेम को हम कम कर देंगे। अब इसमें एक छोटा अदरक का टुकड़ा, अदरक का टुकड़ा थोड़ा कम या ज्यादा हो सकता है। वीडियो हमारा लास्ट तक देखिए, क्योंकि कुछ इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो हम लास्ट में डालेंगे बिना बॉईल किए, उन्हें यूज किया जाता है। बहुत अच्छी चाय है। सुबह हम उठते हैं तो अक्सर हमारे गले में खराश या किचकिच शुरू हो जाती है सुबह सुबह, और पूरे दिन मूड खराब रहता है। इसलिए ये चाय सुबह खाली पेट लेना बहुत ही फायदेमंद है, और जो शाम को लेना चाहें या कभी भी ले सकते हैं, लेकिन सुबह लेना बहुत फायदेमंद है। हम भी सुबह ही सुबह इसे लेते हैं। अब हम यहाँ पर एक चुटकी चाय की पत्ती डालेंगे, बहुत थोड़ी सी। बस इतना सा नमक, जो डालना चाहें वो डालें, जो ना डालना चाहें वो अवॉइड भी कर सकते हैं। अब हम डालेंगे आधा नींबू, चाय बन के रेडी है। दो तीन पत्ते तुलसी के भी इसमें डाल सकते हैं। अब हमारा जो लास्ट इंग्रेडिएंट्स है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, शहद। जो शुगर पेशेंट है वो शहद ना डालें, ऐसे ही पी सकते हैं।
सुबह सुबह की गर्मा गर्म चाय हमारी बनके तैयार है। आप इसी तरीके से बनाएं और अपने सर्दी, नज़ला, ज़ुकाम को दूर भगाएं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करिए। थैंक यू।